दिगराज सर, अब एसएसटी का पेपर है, क्या तैयारी है? सुनो मेरी बात, इधर आओ पास में। तैयारी बताता हूं मैं तुम्हें। ये सीबीएसई के सारे सैंपल पेपर्स जो आज तक सीबीएसई ने दिए हैं, इसमें एडिशनल प्रैक्टिस पेपर वगैरह भी सारा सब कुछ एडेड है। 2019, 20, 21, 22, 23, 24 सारे सैंपल पेपर्स और जो अलग अलग पेपर्स के सेट आते हैं, एक सेट नहीं सारे सेट, सब कुछ क्यूरेट करके यहां रखे हैं जो सीबीएसई ने दिए हैं। अब इन्हीं में से पेपर बन के आता है और वो आज से हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो अभी स्ट्रैटेजी वीडियो आने वाला है, उसके बाद में लाइव मिल रहे हैं। तो अब देखते हैं कि कैसे आपकी तैयारी कमजोर रह जाती है। आखिरी पेपर है, सबसे बेहतरीन पेपर देंगे।